हेलो गैस, वेलकम बैक टू मेरी वेंचर्स। वीडियो का टाइटल से आप लोग जाने क्या होगा ये वीडियो में क्या होने वाला है। अभी हम है अपना स्कूल के कंपाउंड में ही वॉलीबॉल खेलने के लिए आया था। ये है हमारा वॉलीबॉल कोर्ट। और गैस शूटिंग में अभी ज़बरदस्त ठंड है, तो 2 दिन से मुझे पूरा बुखार हो रहा है। एनीवेज, लेट्स गेट इनटू द वीडियो। हमने एक ये स्पीकर ऑर्डर किया था। एंकर का एक पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर है और इसको अभी अभी जस्ट रिसीव किया हूँ, पासीघाट से भेजा था। चलिए आज इसी का अनबॉक्सिंग करेंगे। और ऐसे ट्यूब से बांध के दिया है। ये दूसरा का एड्रेस में ऑर्डर किया था, तो ऑलरेडी ये मेन जो उसका पैकेजिंग उसको खोल के रखा है। और ये वीडियो लेने में मुझे मदद कर रहा है ओलिक, और साथ में अभी यहाँ पे बहुत सारा लोग हैं। इधर थोड़ा दिखा दो। ये है गेपाक, ये है अनिल, और आपका नाम? और उधर बोजिंग भी है, पीछे भी दिखा। ये स्कूल कंपाउंड। हेलो गाइस, वॉलीबॉल खेलने के लिए आया था। हेलो। ओके, अभी सो हियर इज द प्रोडक्ट गाइस। बहुत ही एक कलरफुल पैकेजिंग के साथ। तो थोड़ा सामने से दिखाओ, लाइक थोड़ा बॉक्स पे भी नज़र डाल देना। और ये देखिए, इनक्रेडिबल साउंड लव बाय 10 मिलियन पीपल। तो स्पीकर का फॉर्म फैक्टर ऐसा है, ये शेप में आता है। और ये साइड में दिया है पार्टी प्रूफ, पार्टी का बेसअप। ओके गाइस, अभी ये तो टेक्निकल चैनल नहीं है, तो हम स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात नहीं करेंगे। सीधा इसको अनबॉक्स करते हैं। थोड़ा इधर दिखा दो गाइस। यहाँ पे इसका MRP मेंशन क्या है 9,999, लेकिन मैं इसको परचेज किया हूँ 7,499 में। सो हियर वी गो। बहुत बढ़िया पैकेजिंग है। यहाँ पे ये कार्डबोर्ड का कुशनिंग लगता है, इसको ऑलरेडी खोला गया है जिसके एड्रेस पे हमने ऑर्डर किया था। तो गाइस, ये है मेन कंटेंट स्पीकर दो, और साथ में देखते हैं क्या क्या आया है। यहाँ पे ये एक इंस्ट्रक्शंस, यूज़र मैनुअल, और ये एक USB Type-C चार्जिंग केबल, और तो बस कुछ नहीं। और ये उसका बिलिंग, और यहाँ पे ये उसका, ये भी एक मैनुअल ही है। इसको रख देते हैं साइड में। सो लेट्स सी द मेन कंटेंट। थोड़ा ऑड लग रहा होगा क्योंकि सब ऐसे अनबॉक्सिंग वीडियो लोग रूम में बनाते हैं, लेकिन हम आउटडोर में बना रहे हैं। ऑलराइट, सो गाइस कुछ ऐसा दिखता है। मुझे पर्सनली इसका शेप जो पसंद है, और इसमें RGB लाइटिंग भी है। यहाँ पे ये देखिए, इधर लाइट ग्लो होता है बीट के साथ, और ये साउंड कोर का ब्रांडिंग। और इसका मॉडल का नाम तो आप लोग को बताया नहीं, साउंड कोर रेव नियो नाम है इसका। ये 50 वाट का स्पीकर है, और पीछे में भी उसका वही ब्रांडिंग साउंड कोर लिखा हुआ है। और यहाँ पे इसका IO कंपार्टमेंट, ये उसका चार्जिंग स्लॉट, और ये इसको हम पावर बैंक के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये USB-A वाला है, यहाँ से हम लोग अपना बाकी दूसरा डिवाइस को भी चार्ज कर सकेंगे। और यहाँ पे ये एक ऑक्सिलरी इनपुट है, तो इसको ऑन करके देखते हैं। थोड़ा सामने दिखाएं, इधर इसका जो क्या क्या है ऊपर में। यहाँ पे पावर बटन, और ये इसका एक एक्स्ट्रा बेस देने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन भी है बेस वाला। और ये उसका लाइटिंग, इससे हम लोग लाइटिंग को कंट्रोल कर सकता है। और ये उसका पार्टी कनेक्ट नाम का कुछ है, तो ऐसा यही मॉडल का 100 अप टू 100 स्पीकर हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं ये फीचर से। और ये ब्लूटूथ, और ये वॉल्यूम कंट्रोल, और ये मल्टी फंक्शन बटन। तो इसको ऑन किया जाए। ओके, सो लेट्स कनेक्ट इट।
यहाँ पे आ गया साउंड को रेवन्यू, तो कनेक्ट हो गया गाइस। बेस बढ़िया है गाइस। अभी तो हमने ये एक्स्ट्रा बेस वाला होल्ड करके रखा है, इसलिए बेस शानदार आ रहा है। अब एक दूसरा ये हमारा एक फेवरेट सॉन्ग है जिसपे हम लोग अक्सर नाचते रहते हैं। अभी वॉल्यूम को फुल करके देखते हैं। इतना ही वॉल्यूम है। गोदावरी बनैमा राख मलाई मनैमा, गोदावरी बनैमा राख मलाई मनैमा, आउन माया सँगै बसौ न जोभरैको डाँडैमा राख मलाई राखैमा, जोभरैको डाँडैमा राख मलाई राखैमा, आउन माया प्रीति साटौ न। ओके गाइस, बस इतना ही। ये व्लॉग में बस अपना ये जो स्पीकर का अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर करने का मन किया, इसलिए ये बनाया। आई होप यू एंजॉयड वाचिंग द वीडियो। थैंक्स फॉर वाचिंग, सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग।